न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया में वाक प्लास्टिक दाना बनाने वाली फैक्ट्री में आग लग गई जिसके बाईस फैक्ट्री का एक हिस्सा जमीन बोस हो गया जबकि आग ने करीबी दो फैक्ट्रियों को भी अपनी लपेट में ले लिया फायर ब्रिगेड हुकाम ने तीन घंटे की तगदो के बाद आग आरोप काबू पा लिया जबकि कूलिंग का अमल जारी है अले सुबह कराची के इलाके न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया में प्लास्टिक दाना बनाने वाली फैक्ट्री में गैस भरने के बाइस आग लग गयी जब फैक्ट्री में आग लगी तो उसकी छत आरोप छह ऐसी आठ मजदूर सो रहे थे जो बर वक्त फैक्ट्री ऐसी बाहर निकलने में कामयाब हो गए आग लगने के बाद ब्रिगेड की गाड़ियाँ मौके पर पहुँच गयी ताहम तंग गलियों के बाइस उन्हें इमदादी कामों में शदीद मुश्किल का सामना करना पड़ा जिसकी वजह ऐसी आग ज्यादा फैल गई और उसने करीब ही मौजूद एक तौलिया बनाने वाली फैक्ट्री और एक धागा बनाने वाली फैक्ट्री को भी अपनी लपेट में ले लिया इब्तदीई तौर पर फायर ब्रिगेड की सात गाड़ियों ने आग पर काबू पाने की कोशिश की तहम आग की शिद्दत के बाइस फायर ब्रिगेड की नौ गाड़ियों और दो वाटर बाउजर्स ने आग बुझाने के अमल में हिस्सा लिया और लगभग तीन घंटे की तगदो के बाद आग पर काबू पा लिया रेस्क्यू हुकाम ने रिहायशियों को इमारत के करीब न जाने की हिदायत की है क्यूँकी फैक्ट्री का एक हिस्सा तो पहले ही गिर चुका है और अब दूसरा हिस्सा गिरने का भी खदशा है जिसके बायस लोगों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गयी है इस मौके आरोप जरा इबलामा के नुमाइंदों ऐसी गुफ्तू करते हुए फायर ऑफिसर इम्तियाज ने कहा बिल्कुल आधे घंटे के अंदर हमारी पाँच गाड़ियाँ यहाँ मौजूद थी और इतनी बड़े, मैंने कहा ना उस वक्त तो जो फायर फाइटिंग शुरू हुई है अंदर फायर फाइटर काम कर रहे थे बिल्डिंग बाद में गिरी है इतनी बड़ी आग नहीं होती अगर बिल्डिंग गिरती नहीं तो जब तक ये हम फायर फाइटिंग वर्क कर चुके होते टाइमली स्टाफ था ट्रेंड था क्वालिफाइड है जिसकी वजह से उन्होंने अपने लाइफ को भी सेव करा और इसको कवर किया अगर ये फैक्ट्री की आग मजीद साइडों की फैक्ट्री में चली आती तो वो कंडीशन थी जो इनकी इंतहाई अहमियत की वजह से अहम काम की वजह से इन्होंने कवर किया Lotus Lake Towers, a groundbreaking एंडेवर by Lotus Properties. पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क हर खबर जानने के लिए देखते रहिए टी एन टीवी